तैयारी है। हाँ तो जी गाड़ी आज चलाएंगे। गाड़ी तेरा वही चलाएगा। वही तो भाइयों लेट्स बिगिन द स्टोरी। Yo bro, yo. गला सूख रहा। ये गला तैयार करने के लिए एक ब्रेक लिया गया है। ये टाइम की प्यास लग रही है आपको? बस बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है। सोचो कि ये देखो हमारा ही कैंपर है, इसके अंदर हमने व्यवस्था करके रखी है। इंदौरी नमकीन चालू हो गए हैं। Yo, party is on, my friends. Hello to audiences as well. Hello, guys. New driver on the board. Yes, new driver. Yes. Hello. देखने की हिम्मत नहीं है अभी। I'm just testing my skills. भाई मैं सीट पकड़ के बैठा हूँ। भगवान यो ब्रो। नहीं इतना मत डरो पार्टी। अभी सीधे चलाना चाहिए यहाँ पर पहले। मेरे को पता है सबके गोटे मुंह में। नहीं अपना तो नहीं है। नहीं है भाई, देख बिल्कुल आराम से बैठो। गोटे नहीं है। हाँ कोई दिक्कत नहीं है। सर पे हाथ रख के तू हमारा टेंशन छोड़, हाँ तू कॉन्फिडेंट रहे बस। कुछ बकचोदी हो गई है बीच रास्ते में। तो हमारी गाड़ी खराब हो चुकी थी, बैटरी की कुछ दिक्कत थी, पर जो गाड़ी का ऑनर है वो मानने को तैयार नहीं था। उसका ये बोलना था कि कुछ टेक्निकल ग्लिच है। तो फॉर्चुनेटली हमने ये वाली गाड़ी की, फिर बैटरी हमने चेंज करी, फिर उसमें लगाई तो गाड़ी स्टार्ट हो गई। और हमारा जो खर्चा होता है जो रोड साइड असिस्टेंट वाला वो बच गया। अभी फिर हमने उसको इंदौर भेजा है, वो बैटरी चेंज करा के आ रहा है। तब तक हमारी पार्टी इज ऑन। तो खजूर लगा है यहाँ पर मस्त बढ़िया, ये रेड खजूर ये रहा। जिसको भी खाना वो आ सकता है यहाँ पर। टमाटर मस्त मौसम हो रहा है, तो आप तो देख ही सकते हो मतलब रोड कितना अच्छा है। और ये हमारे डाबी जी हैं, यो ब्रो डायरेक्टर साहब। ये सारे उनका ही आइडिया था यहाँ पे आने का। यो बॉयज। हेलो टू आवर ऑडियंसेस एज वेल। बहुत सारा देखो, बहुत सारा शेयर करो। हम यहाँ पे खाना बनाने आए, हमारी गाड़ी थोड़ी खराब हो गई थी बीच में, तो थोड़ा दिक्कत है। आ गया था, तो हमारा भाई गया है बैटरी चेंज कराने। अभी सबको छोड़ के, हमारा स्ट्रगल छोड़ के आप पीछे का व्यू देखिए, उसका मजा लीजिए। हम कहाँ पे हैं और ऐसी नई नई जगह हम हर बार एक्सप्लोर करते हैं, तो उसके लिए हमारी वीडियो देखा करें। वादियाँ मेरा दामन।
है VIP व्यवस्था, और ये देसी, और ये मालिश वाले उस्ताद खड़े हैं। ये ग्राहक, हमारा पहला ग्राहक शकल। पहले कस्टमर को भी हम बिल्कुल चमाचम करके भेजेंगे बिल्कुल। डिस्पोजल ग्लास लाएंगे अपन डाबी जी। आग जलाने की दिक्कत है। बनाओ एक साइड, एक में से बिल्कुल तो वाली का बना हुआ है। ये हमारे हाथी मानव लगे हुए हैं पत्तों से कपड़े बनाने में। मसाज करते हैं, पत्ते पे लेटा के मसाज करते हैं, बिल्कुल फ्री। खड़े मसाले, बड़े मजेदार, ये हरी लाल, हरी मिर्ची, लहसुन, अदरक, हरा धनिया, कोथमीर, जिसको हरा धनिया समझ नहीं आया, कोरिएंडर लीफ, जिसको हरा धनिया और कोथमीर समझ नहीं आया उसके लिए। यार इस चाकू में पकड़ो, ऑडियंस इसको क्या जाएगा एकदम टमाटर पार्टी यार, कमो यार। लहसुन की कुटाई, मिर्ची की कटाई, प्याज की छिलाई, अदरक की आदमी सब केरल और अफगानिस्तान और वहाँ से लाओ भाई। और ये हमारी उल्टे वाले वो जो यानी ये सब चीजें हैं अभी। ठीक है, इसका निकल देवड़ा जी बहुत ध्यान से देखते हुए कि लहसुन की कटाई कैसे हो रही है। प्याज पकड़ो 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 पकड़ो। देखिए, बॉयज आर वेरी सीरियस।
हमारे आग एक्सपर्ट आग लगाते हुए चूल्हे। और यहाँ पे जोरों शोरों से चॉपिंग चल रही है। मसाला खाते हुए हमारा ये जा रहा है अदरक और ये आया लहसुन। लहसुन, बहुत सारा लहसुन, देखो आप, पहाड़ है पूरा लहसुन का। कैसे बनता है मसाले में प्रॉपर तरीके से। ये ऐसे होता है मिक्स पूरा, इसको 360 उल्टा घुमाते हैं क्या, 360 बार ताकि प्रॉपर मिक्स हो जाए। समझ आप, प्याज, हमारे प्याज देखो, आपको लग रहा होगा पहले तेल ज़्यादा था और आप देखो कहाँ तेल सब गायब हो गया। अभी जो अच्छे से पकेगा बढ़िया, आप देखिए गायब हो गया। और ज़्यादा आग लगाया कम आग ताकि वो जलेगी नहीं। अगर आप चाहो आप लगा सकते थोड़ा सा। ये गया नमक। लाल मिर्च पाउडर, और ये धनिया टेस्ट के लिए, ये बड़ा कलर चलाया जाए तो थोड़ा मिक्स किया जाएगा। चल के आते भाई, प्याज पकेगा उसके बाद में कलर उदयपुर राजस्थान, मेरे जो पूर्वज है वो हमेशा आउटिंग टेल्स के नए खिलाड़ी आ गए हैं वहाँ मैदान में, जो कुछ समस्याओं से उलझ रहे थे। अब आगे की मटन की कार्रवाई ये लोग संभालेंगे। जंगली मटन। ये आ गया धनिया, बड़ा कलर। जंगली मटन लेकिन रोगन जोश नहीं ले जाएगा। क्या कहते हो सर? एक नंबर, आनंदाई। वाह। हाँ हाँ,
प्लेट दो। मतलब उंगली चाट वाला बन गया है। ऑथेंटिक टेस्ट आ रहा है। ये एकदम ऑथेंटिक मटन है, हमारे दादी जी द्वारा बनाए हुए हैं। एक नंबर गरम मसाला, मसाले बहुत खड़े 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 उसको खाओ। क्या ही फ्लेवर आ रहा है इसमें मसाले का। मतलब ये टेस्ट आप मैच नहीं कर पाओगे। और आप टेक्सचर देख सकते हैं, इसमें अलग ही मसाला पकता है और मटन भी पकता है। पीछे की भाजी पे नजर है। Ba ba da ba da ba da ba ba.